हो रहा है उतना करता हूँ। बाइक पे चलाना थोड़ी डिफिकल्टी है, और यहाँ से थोड़ा सा टर्न लेता हूँ, अभी ट्राई कर रहा हूँ। ये देख रहे होंगे यहाँ से टर्न कर लिया मैंने, और जो नज़ारा कुछ अच्छा है, और शाम का टाइम है, और जैसे देख रहे होंगे बादल भी है थोड़े बहुत। ये ग्रेटर नोएडा वेस्ट है, और आज संडे का दिन है तो थोड़ा सा भीड़ भाड़ कम रहती है, तो मैंने सोचा आज बाइक से राइड करके थोड़ा सा कैमरे का भी टेस्ट हो जाए कि जो सेटअप लगा रखा है स्टैंड का वो कामयाब है कि नहीं है। ये छपरौला वाला पुल है जो कि बड़ी गाड़ियों के लिए बंद कर दिया गया है अभी फ़िलहाल। अभी इन्होंने बंद कर रखा, छोटी गाड़ी चल रही है, बड़ी गाड़ी के लिए बंद है। तो देखते हैं आगे, देख रहा हूँ और कहाँ जाया जाए। ठीक है दोस्तों, बने रहे मेरे साथ वीडियो में, आपको थोड़ा सा बताता रहूँगा। बाकी नज़ारा ठीक ही है। और ये दूसरा एंगल है, दूसरा एंगल कोशिश कर रहा हूँ बनाने की, और दिख रहा होगा आप लोग को। सोच रहा हूँ यहाँ से वापस चलूँ या वैसे करूँ, दूसरे कैसे नज़ारा आगे का नज़ारा देखिए, ग्रेटर नोएडा वेस्ट, इससे शायद आगे निकलेंगे। इसी तरह वो पार हो गया, इधर से हो सकता टर्न है कि नहीं है, टर्न तो है और आगे तो होगा। तो कोशिश करता हूँ उधर से निकलने की, काफ़ी अच्छा नज़ारा, हरा भरा गार्डन। इधर से ही टर्न करना है, अगर इधर से टर्न करने में मिल जाए तो निकल जाऊँगा। ठीक है, आगे चल करके दिखाऊंगा। तो दोस्तों ट्राई कर रहा हूँ। काफी अच्छा व्यू है। और ये आ गया है एक मूर्ति के आसपास, नोएडा है। एक
एक मूर्ति, एक मूर्ति से चलेंगे। ऐसे ऐसे लोग बाइक चलाते हैं यहाँ पे कट मार के। ये भी खाना चाहता था एक। काफी अच्छा नज़ारा है, शाम का टाइम है और संडे का दिन है, सभी लोग फ्री होते हैं और कोई मार्केट जाता, कोई घूमने जाता, कोई प्रॉपर्टी का। और संडे के एक ऐसा दिन है जो सबको थोड़ा सा रिलीफ मिलता है और जो छूटे काम है वो पूरे होते हैं। और ड्राइविंग में मेरा भी ध्यान आधा कैमरे पे है, आधा इस पे है, इसलिए अगर दो लोग चलाने वाले हों तो मन वो नहीं होता है, एक साथ इकरार नहीं होता इधर उधर भटकना। ठीक है, जैसा भी है टेस्ट सही हो रहा और यही मैं चाहता था। काफी अच्छा नज़ारा देखने को मिल रहा है। क्योंकि अगर स्पीड बढ़ाऊंगा तो फिर कैमरा हिलेगा, इस वजह से स्पीड भी नहीं बढ़ा रहा। आज मौसम बढ़िया है, कहीं बारिश हो रही है, उसकी ठंडी हवा आ रही है और रास्ते में पेयजल की व्यवस्था बहुत है, गर्मी है उतनी है। सोचा हूँ थोड़ा घर से काट लो, मौका मिलेगा। मौका मिलेगा तो फिर मिलेंगे, ये तो काट नहीं। ठीक है, धीरे धीरे चलते हैं। काफी अच्छा नज़ारा। सोच रहा हूँ आज का दिन जल्दी से नहीं शूट करके चलते हैं बाहर, क्योंकि अभी सेटअप भी पूरी तरह सही नहीं है। सेटअप भी पूरी तरह सही नहीं है तो इस वजह से देखिए कैमरा हिल रहा, मेरा ध्यान आगे मोबाइल पे है। अगर दो लोग शूट करने वाले हों तो काफ़ी अच्छा सुविधा मिल जाती है। फिलहाल आगे से टर्न करूँगा। जैसे टर्न होगा नहीं, गलत रूट पे जा रहे हैं, कोई बात नहीं, देखते हैं। क्योंकि जो मैं सोच रहा था कैप्चर करने के लिए वो हो नहीं पा रहा और मैं देख रहा हूँ शायद मैं रॉन्ग साइड से हूँ, ये भी नहीं दिख रहा मुझे। बस पलटना पड़ेगा। चलिए देखते हैं, रॉन्ग साइड से गाड़ी तेज आ रही है, शायद मुझे उधर ही जाना पड़ेगा। क्या करें बाइक वाले, ये रॉन्ग साइड में देख के चलना पड़ेगा। काफी अच्छा मौसम और रात का नज़ारा कुछ अलग होता है इसमें। रात की लाइटिंग वगैरह सब अलग होता है। जितना भी नज़ारा मिलेगा कैप्चर करने की कोशिश करूँगा। ठीक है, हरी भरी वादियाँ और शांत वातावरण, थोड़ा ज़्यादा भीड़ भाड़, क्योंकि ज़्यादा भीड़ भाड़ होने से भी दिक्कत हो जाती है। ये नज़ारा सोच रहा था मेरे सामने के लिए, आपको एक बार होगी ये सामने बहुत इलाका देख रहे होंगे। थोड़ा दिखाऊँ, अब दिखा आपको, ये है नज़ारा।
फिलहाल सीधे चलते हैं, किधर निकलेंगे पता नहीं। तो जितना भी हो कैप्चर कर लिया। देखिए दाहिने साइड में इस रोड का सेटअप चेंज करता हूँ, थोड़ा बहुत अगर कैप्चर मिल जाए तो यहाँ पे ठीक है, नहीं तो दिखते हैं। तो दोस्तों इधर से निकल रहा था, तो सोचा था पानी पूरी ले चलूँ, आगे निकल गया था। थोड़ी देर बाद मैंने सोचा लेते चलो, आज ये इसने जल्दी लगा दिया भाई ने, और इसकी दुकान है। और यहाँ पे लेके फिर चलता हूँ, क्या क्या लिया मैंने वो भी दिखा देता हूँ आपको। तो ये 50 के ये ले लिए, 50 के ये ले लिए, दोनों साइड। चले भाई हैं, ओके। तो दोस्तों चलता हूँ, अब निकलता हूँ, ले लिया सामान सीधे घर के लिए, क्योंकि संडे का दिन था, कुछ ना कुछ ले जाना था, तो आगे जाना था, तो आगे जा नहीं पाया मैं, तो बहुत देर हो गई थी, फिर मैंने कहा अभी यहीं से ले लेते हैं। और ये कच्चे मिल गया, ये है एक मूर्ति के साथ में टर्न करने वाला, रात का नज़ारा कुछ अलग होता है। फिलहाल मैं इस वीडियो को यहीं समाप्त करता हूँ, आगे बने रहिए मेरे साथ।